आखिर ब्लैक होल की आवाज कैसी है, क्या आपको पता है? जानेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जान लेते हैं कि ब्लैक होल क्या होता है। ब्लैक होल वह एरिया होता है जो प्रकाश को अपनी ओर खींच लेता है, इसीलिए प्रकाश ब्लैक होल से वापस नहीं आ पाता है। ग्रह, उपग्रह और जितने भी उल्का पिंड ब्लैक होल के पास जाते हैं वो वापस नहीं आ पाते हैं। नासा द्वारा जारी ब्लैक होल की आवाज में ओम नाम की वास्तविक ध्वनि सुनाई देती है। आप नासा के इस स्टेटमेंट को पढ़ सकते हैं। चलिए सुनते हैं ब्लैक होल की आवाज। अगर वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब कर देना।